टिंकू चूहा और दोस्ती का खजाना जंगल के कोने में एक पेड़ के नीचे रहता था। पिंकू चूहा बिल में चुपचाप पीछे छोटा था आकार में, पर सपनों का कोई अंत नहीं। दिल में बसती थी दुनिया। सोचता था मैं कम कहीं। ना था उसका कोई दोस्त, ना कोई सच्चा यार। हर दिन उठता अकेले, करता अपने काम लगातार। पर दिल में थी एक चाहत, बस एक ही अरमान, काश मिले दोस्त मुझे जिनसे बंधे मेरा जहान। एक दिन मिला कुछ खास। पेड़ की जड़ों में एक बक्सा, झाड़ियों से घिरा हुआ था बक्सा। डरते डरते खोला उसे, और क्या था उसमें भाई? एक चिट्ठी जो खुद बोलने लगी। सुनो अब मेरी बात सजाई। जिसने दोस्ती को जाना वही असली खजाना पाएगा। प्यार, सहयोग और अपनापन, वही सच्चा धन कहलाएगा। चल पड़ो इस राह पर, खोजो अपने सच्चे मीत। हर मदद, हर मुस्कान से होगा खजाने का गीत। चल पड़ा पिंकू, दिल में आशा की रोशनी लिए। राह में मिला चुलबुल खरगोश, गाजर के खेतों में जिए। पर चुलबुल उदास था, मन उसका बुझा बुझा। बोला, गाजर सूख गए, अब ना कुछ रहा मेरे पास धरा। पिंकू ने देखा, पास में बहती एक छोटी धारा। ले आया पानी, मिट्टी को सींचा, बोया बीज हमारा। कुछ दिन बीते, गाजर फिर से मुस्काई। चुलबुल बोला, तुम हो मेरे जीवन की मिठाई। जो बिना मांगे दे वही सच्चा मित्र होता है। तेरा नाम अब हर प्रार्थना में होता है। पिंकू मुस्काया, दोस्त बना एक प्यारा, दोस्ती का पहला खजाना मिल गया हमारा। आगे बढ़ा पिंकू। अब रात हो चली थी। चांदनी में पेड़ों की परछाइयां लंबी सी बिछी थीं। एक पेड़ पर बैठी थीं उल्लू अम्मा सयानी, चश्मा लगाए किताब पढ़ती थीं, ज्ञान की महारानी। अम्मा ने पिंकू को पास बुलाया, पूछा, कहाँ जा रहे हो बेटा? पिंकू बोला, दोस्ती का खजाना ढूंढ रहा हूँ, है ये सपना मेरा सच्चा। अम्मा ने मुस्कुराकर गोद में बिठाया, कहानी सुनाई, प्यार से उसे खाना खिलाया। कहानी थी समझदारी की, एकता और धैर्य की बात। पिंकू सुनता रहा, मन में बसी वो रात। अम्मा बोली, ज्ञान भी एक दोस्त होता है जो साथ दे जीवन भर, ना कोई शिकायत होता है। सुबह हुई, पिंकू फिर निकला अपनी राह पर। कटीली झाड़ियों के पास मिला टिम्मी कछुआ, घायल और बेअसर। उसका शैल टूटा था, पीठ से बह रहा था खून। पिंकू भागा, पत्तों से पट्टी बनाई, किया मलहम का जून। टिम्मी की आंखों में आंसू, बोला, क्योंकि तुमने मदद मेरी। पिंकू बोला, जहां दर्द दिखे वहीं शुरू होती है दोस्ती प्यारी। टिम्मी ने पकड़कर हाथ उसका, कहा, अब से तू ही मेरा सच्चा भाई बना। अब पहुंचा एक अंधेरी गुफा के पास, जहां रहती थी नागिन नूरी, जिसकी थी सबको तलाश। बोलते थे सब, वो डरावनी है, जहरीली और घातक। पर पिंकू ने कहा, हर दिल में होता है कोई कारण भावनात्मक। पिंकू गया उसके पास, आंखों में डरे बिना झांका। नूरी फपक पड़ी, बोली, मुझे तो किसी ने कभी नहीं टाका। मैं जहरीली जरूर हूँ, पर दिल में चाहती हूँ साथ। क्या कोई मुझे अपनाएगा? क्या मिलेगा मुझे भी प्यार का हाथ? पिंकू ने कहा, हर जीव का हक है दोस्ती पर। आओ हम साथ चलें, छोड़ें डर और भय हर। तुम्हारी कहानियां भी सुनना चाहूंगा मैं। साथ में चलें, दोस्त बने हम भी अच्छे कई। आगे मिला एक विशालकाय हाथी, जिसका नाम था भोलू, जो भूल चुका था रास्ता। था मन उनका खोया खोया सा। पिंकू ने उन्हें याद दिलाया उनका पुराना संगीत। भोलू बोला, तुमने लौटाई मेरी पुरानी प्रीत। स्मृतियां भी खजाना होती है, जब कोई हमें याद दिलाए तो समझो वो सच्चा मित्र है जो दिल के भीतर समाये। पिंकू ने बांध लिया भोलू हाथी की सूंड से धागा। दोस्ती का एक और सितारा जुड़ गया, भागा भागा। अब पिंकू लौट आया अपने उसी पुराने बक्से के पास, पर इस बार बक्सा अपने आप ही खुल गया खास। अंदर थे उसके सभी दोस्त, चुलबुल, अम्मा, टिम्मी और नूरी, साथ में भोलू हाथी लेकर अपनी पूरी पूरी टोली। बक्से में था एक पत्र, सुनिए उसमें क्या लिखा था साफ। तूने जिस तरह निभाई दोस्ती, वही है असली साफ। सच्चा खजाना प्यार है, अपनापन और समझदारी। तू बन गया है इस जंगल की सबसे बड़ी रोशनी हमारी। पिंकू की आंखों में आंसू थे, पर दिल था गर्व से भरा। वो बोला, दोस्ती से बढ़कर ना कोई रिश्ता बड़ा। खजाना ना हीरे में है, ना ही किसी बक्से के भीतर। खजाना है उन चेहरों में जो हो हमारे साथ हर पथ पर। दोस्ती में ना जात होती है, ना रंग ना रूप, सच्चा दिल, मदद का हाथ और अपनापन ही है उसका रूप। बनो तुम भी पिंकू जैसे, छोटे हो या बड़े। अगर दिल बड़ा हो तो दोस्त बनते हैं हर मोड़ पे। अगर आपको ये प्यारी कविता पसंद आई हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका छोटा सा ये सहयोग
हमें ऐसी और मजेदार और दिलचस्प कहानियां लाने के लिए प्रेरित करता है। धन्यवाद। और बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि हर कहानी में छुपा है एक नया सफर।